अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। हमारा ना कई दिनों से प्लान बन रहा था कि यार ना ट्रक अड्डे पे चलते हैं, अलियास दुम्बा से ना कुछ खा पी के आते हैं। तो आज बाल आखिर हमारा प्लान सक्सेसफुल हो गया और हम पहुंच गए अलियास दुम्बा कढ़ाई पे। सबसे पहले हमने अपनी पसंद का गोश्त बनवाया। ऑर्डर देने के बाद हम मेन एंट्रेंस से अंदर एंटर हुए तो नीचे भी उन्होंने ना अच्छा खासा अरेंजमेंट किया हुआ था बैठने के लिए। मैंने तो अपने दोस्तों को कहा कि यार ना नीचे ही बैठ जाते हैं, नीचे अच्छा खासा अरेंजमेंट है और हमें पता भी चलता रहा कि हमारी कढ़ाई कहाँ तक पहुँची है। लेकिन दोस्त नहीं माने, उन्होंने कहा कि नहीं, हमने ऊपर ही जाना है। ऊपर चलते चलते बल आखिर हम ऊपर पहुँच गए रूफ टॉप के ऊपर। तो यहाँ पे जो नीचे का व्यू था वो बहुत ही कमाल का नज़र आ रहा था। सामने बोर्ड भी लगा हुआ था इलियास दुम्बा कढ़ाई का। जब हमने ऑर्डर किया था तो उन्होंने कहा था कि आप लोगों को कम से कम 1 घंटा वेट करना पड़ेगा। अब हमें समझ नहीं आ रही थी कि हम 1 घंटा जो टाइम है वो कैसे स्पेंड करें। अब टाइम तो स्पेंड करना था। इधर उधर नज़र घुमाते हमें गनीश नवारी का बोर्ड भी नज़र आया तो हमने प्लान बनाया कि नेक्स्ट प्लान हम इधर का ही करेंगे। और साथ ही पाकिस्तान और इंग्लैंड का मैच चल रहा था, वो हम मैच भी देखते। मुझे लगता है कि वेटर्स को हमारी हालत पर तरस आ गया तो उसने कहा कि यार चलो उतनी देर में आप लोग ना रायता शायता खाएं। खैर हमने रायता और सलाद वगैरह खा ली। टाइम 1 घंटे से ऊपर हो चुका था। पेट में भूख की वजह से चूहे दौड़ रहे थे। मेरा फुल फोकस जो था वो अपनी कढ़ाई के ऊपर था कि कहीं हमारी कढ़ाई किसी और को ना दे दें। वेटर ने आके जब हमें ये बताया कि सर आप लोगों का ऑर्डर रेडी हो चुका है तो यकीन जाने इतनी खुशी हुई कि यार जैसे ये लोग हमें फ्री में खाना खिला रहे हैं। बल आखिरकार इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हुई और हमारा ऑर्डर हमारे पास पहुँच चुका था। 1.5 किलो कढ़ाई का हमने ऑर्डर दिया हुआ था। कढ़ाई को जब हमने इस यूनिक किस्म की रोटियों के साथ खाया ना तो कढ़ाई का मज़ा ही दुबाला हो गया। तो बड़ा हमें मज़ा आया था। खाना खाने के बाद हमने सोचा यार आए तो इनका मशहूर पेशावरी कहवा ही पी लेते हैं। यकीन जाने इतना मज़े का कहवा मैंने ज़िंदगी में पहली मरतबा पिया था। बिल देखने के बाद मेरा दोस्त कह रहा था वेटर से कि यार इसकी लास्ट डेट तो मैं बताओ को कब पे करना है।